अस्सलाम वालेकुम। कैसे ठीक है आप? आज अशल के घर पे आए थे हम। अशल भाई थोड़ा चेहरा दिखाना अपना। ये अशल भाई है हमारा, MAQ मोहम्मद अशल कुरैशी। तो इसके घर पे आए थे हम शूट के लिए, कहीं निकल रहे थे तो अचानक बारिश हो गई। आपको भी दिखाते हैं कराची बारिश के बाद कैसा लगता है। तो आइए निकलते हैं हम, फिर आपको भी दिखाते हैं। वैसे हमारा कैमरा वगैरह तो इनके घर के पास पड़ा है, तो हमने वापस भी आना है, घर तो नहीं जा पाएंगे। तो देखते हैं भाई। ये कराची के मनाज़िर है अपना, बारिश के बाद ऐसा हो जाता है हमारा प्यारा कराची। फिर हम निकलते हैं कहीं घूमने। चलो फिर अंदर चलते हैं, फिर आपको समीर आता है फिर स्टार्ट करें। आ रहे हैं अपना समीर के पास, समीर आ रहा है लेने। तो छाता वगैरह हमने ले लिया है, तो बस बारिश से बचने का ये एक इकलौता तरीका तो नहीं है, तो फिर भी थोड़ा बचाव हो जाएगा। मोबाइल वगैरह है तो वो भी बच जाएगी। तो अब हम जा रहे हैं समीर के पास, समीर आने वाला है लेने। बाइक पे आ रहे हैं, कौन सा वो कार में आ रहे हैं। ज़्यादा खुश हो रहे हैं अपनी फरारी में लेने। मुझे 3 दिनों से भाई ने एक ही शर्ट पहनी हुई है, अबू धाबी की। अरे नक्कर नहीं करे, ओके नहीं कर रहे। चलो निकलते हैं फिर, आगे की कहानी आपको। निकले हुए अपना अल्तमश के पास है, और समीर की गाड़ी का पेट्रोल रोज़ की तरह आज भी ख़त्म हो गया, तो हम जा रहे हैं पेट्रोल भरवाने। तो फिर देखते हैं कहाँ निकलते हैं, कहीं बैठ जाते हैं। फिर अगर कहीं बैठ जाएंगे तो हम अपना ब्लॉग एंड कर लेंगे। तो देखते हैं क्या होता है। चलो आगे की कहानी आपको दिखाते हैं। फिर आगे हम घूम फिर के दुनिया गोले। अब हमारे साथ है अदा, शायान भाई, समीर भाई भी हैं। हम आए हैं चिप्स वाले की दुकान पे। तो अदा भाई आप कैसे हैं, आप बताएं थोड़ा। आप हमारे व्लॉग वगैरह देखते हैं? हाँ बिल्कुल। कैसे होते हैं? बहुत अच्छे होते हैं। तो बोलो लाइक और सब्सक्राइब करो। लाइक और सब्सक्राइब करो। क्या सब्सक्राइब करो क्या लौड़े सब्सक्राइब ये अच्छा था। खाता हो गया बंद, तो साथ साथ बारिश भी हो गई है बंद, तो उसके साथ साथ हमारा व्लॉग भी हो रहा है बंद। तो व्लॉग के एंड कर रहे हैं। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। बाबा जी लाइक और शेयर। बाबा जी गोटकी, बाबा जी नौशरफ रोज ठट्टा कराची।